So demand schedule is very much clear to you all. Let us start with the concept of demand curve. Demand curve is a graphical representation of demand schedule. So what does it show? It shows quantities of a commodity which the consumer is able and willing to buy, or you can simply say demanded by a buyer, consumer at various prices. You can also say that demand schedule or demand curve expresses relationship between price and quantity demanded of the commodity. So just like demand schedule, demand curve is also of two types: individual demand curve and market demand curve. So individual demand curve is a graphical representation of individual demand schedule. So firstly, we will be writing down individual demand schedule, note it down, and then we will be making demand curve. So here we can see that there are two variables. One is price, another is quantity demanded. By rule, जो mathematics का rule है वो ये कहता है कि जो dependent variable है वो y axis पर होना चाहिए और independent variable x axis पर. Independent on x, dependent on y. अब यहां पर which one of these is a dependent variable? Demand, because demand depends upon. So by rule, demand y axis पर होनी चाहिए, लेकिन यहां ये एक exception है. This is an exception. The concept of demand curve was first of all given by Dr. Marshall, an eminent economist, classical economist. So he took price on y-axis and quantity demanded on x-axis. ये एक standard rule है, इसमें हम change नहीं कर सकते. Price is taken on y-axis, quantity demanded on x-axis. All of you are supposed to make axis and then take scale. Price का scale clear cut है, 1, ठीक है? So this is 0. एक लाइन के बाद आप 1 ड्रॉ कर दीजिए, देन 2, 3, 4 and 5. हैव यू डन? साथ साथ करो बेटे, देख लिया, इट्स इनफ. फॉर डिमांड व्हाट स्केल शुड वी टेक? दैट ऑफ 10. सो राइट डाउन 10, 20, 30, 40, 50. Let's plot. When price is 1, quantity demanded is 50. Ye point aa gaya. When price is 2, quantity demanded is 40. At price rupees 3, quantity demanded is 30. At price rupees 4, quantity demanded is 20. At price rupees 5, quantity demanded is 10 units. Join these points, you will get a curve. You can extend it a little bit further, but it should remain within the axis only, and give it a name DD. DD, demand curve. It is a negatively sloped curve, right? Iski slope negative hai. What does negative slope indicate? That there exists negative relationship between price and quantity demanded. ठीक है? चलें आगे. After that, market demand curve. This is an individual demand curve. Market demand curve. Again, what is market demand curve? Graphical representation of market demand schedule. What does it show? Various quantities of the commodity demanded by all the buyers in the market
एट वेरियस प्राइसेस. ठीक है, सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप यहां पर एक इंडिविजुअल मार्केट डिमांड शेड्यूल बना लीजिए. मार्केट डिमांड शेड्यूल, दिस इज फर्स्ट कॉलम वुड बी ऑफ प्राइस. डू इट बेटर, राइट इट डाउन. सेकेंड कॉलम क्वांटिटी डिमांडेड बाय ए कंज्यूमर. थर्ड कॉलम क्वांटिटी डिमांडेड बाय बी कंज्यूमर. लेट अस सपोज देयर आर टू बायर्स इन द मार्केट ए एंड बी. सो दिस इज हिज कॉरेस्पॉन्ड डिमांड कॉरेस्पॉन्डिंग टू वेरियस प्राइसेस इन द मार्केट. ठीक है, 60-50-40 कर लो, 40-30-20 कोई जरूरी नहीं है, वो भी चलता, ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ नेगेटिव रिलेशन शो कर. ओके, मार्केट डिमांड इट इज सम टोटल ऑफ इंडिविजुअल डिमांड्स. सो 50 + 60 = 110, 90, 70. ठीक है, नाउ वी हैव टू ड्रॉ मार्केट डिमांड कर्व. जस्ट लाइक मार्केट डिमांड शेड्यूल इज द समेशन ऑफ इंडिविजुअल डिमांड शेड्यूल्स, इन द सेम वे मार्केट डिमांड कर्व इज द हॉरिजॉन्टल समेशन ऑफ इंडिविजुअल डिमांड कर्व्स. सो व्हाट वी आर सपोज टू डू, वी आर सपोज टू ड्रॉ डिमांड कर्व ऑफ इंडिविजुअल ए, डिमांड कर्व ऑफ इंडिविजुअल बी, एंड देन मार्केट डिमांड कर्व. इसको हमने कैसे ड्रॉ करना है, हमें तीन एक्सिस लेनी पड़ेंगी और हमने तीनों को सेम बेस पे लेना है. मतलब आपका जो नोटबुक का पेज है वो इट्स अ बिट स्मॉलर इन साइज. इफ इट इज बिट स्मॉलर इन साइज तो आप सोचो कि यहां पर ए ले लिया, यहां पर बी ले लिया, यहां पर सी ले लेते हैं. नहीं, आपको इस तरह से लेना है. और अगर आपको लगता है कि आपका पेज स्मॉलर है, आप हॉरिजॉन्टली ले लीजिए, नोटबुक को इस तरह से उल्टा लीजिए. पेज बड़ा नहीं भी लोगे वैसे बन जाएगा, लेकिन पहली बार ही थोड़ी सी दिक्कत. आप मार्जिन मत छोड़ो ना, आप लेफ्ट, जैसे ये नोटबुक का पेज है, ये मार्जिन है. हमारी टेंडेंसी होती है हम यहां से स्टार्ट करते हैं, तो आप यहां से स्टार्ट करो. ठीक है, और थोड़ा डिस्टेंस कम रखो, इट विल बी फाइन. जिनको फिर भी लगता है मुश्किल आ रही है, नोटबुक का पेज छोटा है, वो उसको हॉरिजॉन्टली कर सकते हैं, लेकिन बाय नो मीन्स You have to violate this rule. आपको तीनों baseline पे ही लेके आने, क्योंकि हमने इन दोनों का total करना है, तो total इसके आगे ही आएगा, sum करना है उसका. ठीक है, so here I am drawing. पहले आपने देखना है तो देख लो. y-axis, x-axis, सबकी पहले ये लिख लेंगे हम. ऊपर लिख लो यहां पे हेडिंग, या नीचे ले लो, डिमांड कर्व ऑफ ए, डिमांड कर्व ऑफ बी, मार्केट डिमांड कर्व. ये ए का डिमांड कर्व शो होगा, ये बी का, और ये मार्केट डिमांड का. सबसे पहले हमने प्राइस, सबका स्केल सेम रहेगा आपकी, क्योंकि नोटबुक लाइंड है तो आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी. मेरा प्लेन है बोर्ड, तो मेरे को ये इसके बिल्कुल सामने सामने ही प्लॉट करना है. 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4 and 5 सबकी वाई एक्सिस पर हमने प्राइस लिया है, विच इज मेजर्ड इन रुपीज. ठीक है, इसका स्केल ले लेते हैं हम. 10 का स्केल लेना है, 50 तक लेना है. 10, 20, 30, 40, 50.
नेक्स्ट 10 का स्केल लेना है, लेकिन बी की डिमांड 60 तक जाती है तो 60 तक लेना है, ठीक है। अब इसका स्केल 110 तक जाएगा, ऑब्वियसली इतना बड़ा एक्सिस बढ़ाने की जरूरत नहीं है, हम स्केल चेंज कर सकते हैं, तो हम 20 का स्केल ले लें, 20, 40 जी, 30 से भी शुरू करोगे तो भी 70 तक जाएगा। किंक तब डालते हैं जब जीरो और स्मॉलेस्ट आइटम का डिफरेंस बहुत ज्यादा होता है। यहाँ पे आप व्हाट विल यू बी स्किपिंग, 10 एंड 20 ना, सो मेक्स नो फन, कोई फायदा नहीं। अरे फिर अगर इसमें किंक डालना है तो 10 से स्टार्ट कर लो, कोई किंक डाल, रूल है किंक डालने का, किंक का मतलब आपने बाकी की वैल्यूज कॉन्ट्रैक्ट कर दी, तो 10 और 20 को ही कॉन्ट्रैक्ट करके क्या करना है, ठीक है। यहाँ तो ये स्टार्ट होता ना 50 से स्टार्ट होता तो 50 60 70 80 90 100 तक जाता, अभी 30 से स्टार्ट हो रहा है बेटे, जीरो और 30 का डिफरेंस ज्यादा नहीं होता तो नहीं लेने की सेंस बनती। यहाँ पे सब पे क्वांटिटी डिमांडेड। अब इतना ड्रॉ कर लेंगे सब, हर एक ने सेम बेस लाइन पर ही लिया है, ए का डिमांड कब प्लॉट करें अपने आप कर सकते हो आप, 1 पे 50, 50 ज्वाइन कर दिया, मैं इसको नाम दे रही हूं डी ए, ये ए का डिमांड कब है तो इसीलिए मैंने उसके फुट में ए लिख दिया, डिमांड कब ऑफ बी 60, join this, you get a demand curve db, दोनों negatively slope demand curve है, इन दोनों को horizontally add कर देंगे, ठीक है। यानी 1 पे मार्केट की डिमांड कितनी है 110, तो 110 पे प्लॉट कर देंगे इसको, फिर 90 है, फिर 70 है, फिर 50 है, एंड देन इट इज 30, join these you get a market demand curve, it is horizontal summation of, you can write it down, as I told you MCQs hain bete, any small information is important, horizontal summation, what is market demand curve, it is horizontal summation of individual demand curves, you may get an MCQ, market demand curve is vertical summation of lateral summation of demand curves, no it is a horizontal summation of individual demand curves, so again market demand curve is a negatively sloped curve showing negative relationship between price and quantity demanded. Anyone having any doubt, I'm giving you 2 minutes so that you can draw this diagram. Next, bache, law of demand. What is law of demand? Law of demand states that there exists inverse relationship between price and quantity demanded.
लॉ ऑफ डिमांड ये बताता है कि ये जो दो वेरिएबल्स हैं प्राइस ऑफ द कमोडिटी एंड डिमांड ऑफ द कमोडिटी देयर एग्जिस्ट्स नेगेटिव रिलेशनशिप बिटवीन देम विच मीन्स इफ द प्राइस ऑफ द कमोडिटी राइजेस इट्स क्वांटिटी डिमांडेड फॉल्स एंड इफ प्राइस ऑफ द कमोडिटी फॉल्स इट्स क्वांटिटी डिमांडेड राइजेस बट दिस रिलेशनशिप इज एस्टेब्लिश्ड ओनली व्हेन अदर थिंग्स रिमेन कॉन्स्टेंट. What I am trying to say is कि भाई ये जो चौक है अगर इसकी प्राइस बढ़ेगी तो इसकी डिमांड मार्केट में कम हो जाएगी या अगर इसकी प्राइस कम होगी तो इसकी डिमांड मार्केट में बढ़ जाएगी. ये तभी होगा अगर बाकी जो फैक्टर्स हैं जो इसकी डिमांड को अफेक्ट कर सकते हैं दे रिमेन constant. Is there any other factor which affect the demand for a chalk other than its price? Okay. Any other factor? Or price of related good, income of the consumer, taste and preferences, expectations regarding future price. All these factors influence the demand of the commodity along with the price of the commodity. But here we are establishing relationship between demand and price of commodity, own price of the commodity. So this relationship, बेटे, जब भी हम economics में या कहीं पर भी दो variables के बीच की relationship establish करते हैं तो हमें ये assume करना पड़ता है बाकी जो variables इसको affect कर सकते हैं वो constant रहेंगे, नहीं तो हम कभी भी relationship establish नहीं कर पाएंगे. ठीक है? So that's why whenever we explain law of demand, we always say that this law states that there exists between other things remaining the same or other things remaining constant. Also, we make use of one phrase, ceteris paribus. It simply states other things remaining the same, constant. Clear? So whenever anybody asks you, कल को आप प्लस टू के बाद बड़ी यूनिवर्सिटी में एंट्री लोगे, एडमिशन लोगे, आपकी इंटरव्यू होगी, इंटरव्यू पे सिंपल क्वेश्चन, कॉमन क्वेश्चन है, what is law of demand? इसी के बेसिस पे आधे बच्चे सिलेक्ट हो जाते हैं, आधे फेल हो जाते हैं. क्यों? क्योंकि नॉर्मली बच्चे कहते हैं लॉ ऑफ डिमांड स्टेट्स दैट देयर एग्जिस्ट्स नेगेटिव रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड क्वांटिटी डिमांडेड. बस हो गया आंसर सही. इज इट करेक्ट आंसर? यू हैव टू से अदर थिंग्स रिमेनिंग सेम. ठीक है? और सिट्रस पैरेबस. सो दिस इज लॉ ऑफ डिमांड. इट सिंपली स्टेट्स that there exists negative relationship between price and quantity demanded. That is, with rise in price, demand for the commodity falls, and with fall in price, demand for the commodity rises, other things remaining the same. This law can be explained with the help of demand schedule and with the help of demand curve. So write down explanation of law of demand with demand schedule. Explanation of law of demand
with demand schedule. So you make demand schedule of any commodity. You take a hypothetical figures. एक तरफ प्राइस, दूसरी तरफ क्वांटिटी डिमांडेड. ठीक है, प्राइस 5, 4, 3, 2, 1 ले लिया मैंने. अगर मैंने डिमांड यहां पे ली 10, 4 पे कितनी लेनी चाहिए मुझे? बढ़ना है आगे के पीछे जाना है? आगे. तो क्या लू? 20, 30, 40, 50. It is clear from the schedule when price is rupees 5, demand is 10 units. When price falls to rupees 4, demand rises to 20. Price falls further to 3, 2, 1, demand rises from 20 to 30, 40 and 50. So law of demand is explained. क्या कहते हैं law of demand? Price बढ़ेगी तो demand कम होगी, प्राइस कम होगी तो डिमांड बढ़ेगी. वो इसने बता दिया. ठीक है, अब इसको हम डिमांड कर्व से भी देख सकते हैं. एक्सप्लेनेशन विद द हेल्प ऑफ डिमांड कर्व. अब डिमांड कर्व बनाना आ गया सबको? कैसे बनाना है? क्वांटिटी डिमांडेड ऑन एक्स एक्सिस, प्राइस ऑन वाई एक्सिस. स्केल ले लेना है 10, 20, 30, 40, 50. 1, 2, 3, 4, 5. At price rupees 5, demand is 10. बेटे draw करना है. जो students practice नहीं करते हैं curves की, diagrams की, वो paper में फिर confuse हो जाते हैं. कर्व से कैसे लॉ ऑफ डिमांड क्लियर हो रहा है? कैसे एक्सप्लेन करूं इसको मैं? डिमांड कर्व इज अ नेगेटिवली स्लोप्ड कर्व. मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया, जब भी कर्व नेगेटिवली स्लोप्ड होता है वो क्या शो करता है? नेगेटिव रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड क्वांटिटी डिमांडेड. दो वेरिएबल्स के बीच में नेगेटिव रिलेशन है. यहाँ पे दो वेरिएबल कौन कौन से हैं? एक प्राइस है और दूसरा डिमांड है. ठीक है, now assumptions of law of demand. Assumptions of law of demand. जो हमने कहा other things remaining constant, उसको क्या कहते हैं? Assumptions of law of